दोस्तों यहाँ ये बच्चा चेन और चिकन की मदद से कुछ ऐसा पकड़ने वाला है जिसे देखने के बाद आप भी हैरान हो जाएंगे। पहले तो ये चेन से बंधी हुक को अच्छे से चिकन में फंसा लेता है। उसके बाद इस चिकन को पानी के अंदर डालता है। जब तक इस चिकन में कुछ फंसता है उससे पहले आप भी इस तिरंगा से थोड़ा भी प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तभी इस चेन में कुछ फंसता है और इस बच्चे को खींचने लगता है। तभी ये बच्चा जैसे तैसे करके इस चेन को खींच लेता है और इसमें से बहुत बड़ी मछली निकलता है और ये मछली को लेके अपने घर चला जाता है।